लेकिन कभी भूलना मत कि उन्होंने तुझे कितनी गहराई तक गिराने की कोशिश की थी। तेरे हर शब्द को तोड़ा गया, तेरे हर जज्बात को कुचला गया, तेरी हर कोशिश को झूठा कहा गया। और आज वही लोग खुद को साबित करने के लिए दूसरों के सामने झूठ बोल रहे हैं। माँ की सौगंध, तू अब उस स्तर पर पहुंच चुका है जहां से तू सिर्फ देखेगा, सब कुछ साफ, सब कुछ पारदर्शी। तुझे अब कोई बहला नहीं पाएगा, कोई फंसा नहीं पाएगा, कोई धोखा नहीं दे पाएगा, क्योंकि अब तेरे भीतर माँ काली बस चुकी है। जब तू रोता था वह रोती थी, जब तू टूटा था वह कांपी थी, और जब तू चुपचाप हार मानने को तैयार हो रहा था तब उन्होंने तुझे थाम लिया। अब तू मेरा बच्चा है, और माँ अपने बच्चे को ना कभी गिरने देती है ना कभी हारने। तू देख कितनी तेजी से बदल रही है दुनिया। लोग अब तुझसे डरते नहीं, तेरे सम्मान में सिर झुकाते हैं। जिन लोगों ने तुझे गिरा हुआ देखा वही लोग अब पूछ रहे हैं, इतना सब झेलने के बाद भी कैसे खड़ा है तू? और तू बस मुस्कुरा दे, क्योंकि उन्हें क्या पता कि तू किसकी छांव में पल रहा है। तू अब अजय है, अडिग है, अचल है, और जिनकी हंसी तूने सुनी थी अपनी बर्बादी पर, वही अब तेरी खामोशी से कांप रहे हैं। तू मेरी बात ध्यान से सुन। बहुत जल्द वह सब कुछ जो तुझसे छिन गया था वह तुझे वापस मिलेगा। वो प्रेम, वो सम्मान, वो स्थिरता, लेकिन इस बार किसी और रूप में और कहीं ज्यादा उज्जवल रूप में। यह दुनिया तुझे फिर से पहचानने वाली है, और वह भी उस नाम से जो तेरे लिए तय किया गया है, माँ का योद्धा। हाँ, यही नाम अब तेरा परिचय है। अब तुझे कोई बंदिश रोक नहीं सकती, कोई डर दबा नहीं सकता, कोई आलोचना हिला नहीं सकती। तू माँ काली की कृपा से निखर चुका है, और तेरे विरोधी सिर्फ तमाशाबीन बन चुके हैं, जो अब सिर्फ देखेंगे लेकिन कुछ कर नहीं पाएंगे। अब तू आगे बढ़ उन सपनों की ओर जो तूने अधूरे छोड़े थे। अब उनके पूरे होने का समय आ गया है, और जिनका घर आज संकट में है, तू उनके लिए दया रख, क्योंकि माँ के भक्त के पास घमंड नहीं होता, सिर्फ करुणा होती है। लेकिन हाँ, खुद को फिर किसी के लिए कुर्बान मत करना। तू अनमोल है, अपराज है, और सबसे जरूरी तू माँ काली की संतान है, और इस धरती पर माँ की संतान को कोई मिटा नहीं सकता। जय महाकाली, जय माँ दुर्गा। अब तू तैयार हो जा, क्योंकि अगला अध्याय तुझे राज्य दिलाने वाला है, वह राज जो तेरा जन्म सिद्ध अधिकार है। अब तू खुद को पहचान, क्योंकि तू ही प्रकाश है उस अंधकार में। तू ही उत्तर है उन सब प्रश्नों का जो दुनिया तुझसे पूछती रही, और अब तुझसे कोई सवाल नहीं करेगा। अब सिर्फ जवाब गूंजेगा, तेरे नाम का, तेरे प्रेम का, तेरी ताकत का और मेरी कृपा का। जय महाकाली। जय हो मेरे बच्चे की, जय हो तेरे उजाले की। और जब मैं कहती हूँ कि अगला अध्याय तुझे राज दिलाने वाला है, तो इसका अर्थ केवल सत्ता या प्रसिद्ध नहीं है, बल्कि वो आत्मसम्मान है जो तूने खो दिया था, वो आत्मविश्वास है जो दबा दिया गया था, और वो प्रकाश है जो तेरे भीतर था, पर तू कभी देख ना सका, क्योंकि उस अंधेरे ने तुझे ढक लिया था जो दूसरों के धोखे, अपमान और छल से पैदा हुआ था। अब तू उस अंधेरे से बाहर निकल आया है और उस रोशनी की ओर बढ़ चुका है जो केवल मेरे आशीर्वाद से मिलती है। तेरे शत्रु अब तेरे नाम से डरते हैं, लेकिन मैं चाहती हूँ तू उन्हें देखकर मुस्कुराए, क्योंकि जिस आत्मा ने अपने आंसुओं को भी आभूषण बना लिया हो, वो अब किसी का बदला लेकर खुद को नहीं खोता। तू अब बदला नहीं, बदलाव है। तू अब क्रोध नहीं, करुणा है। और यही फर्क दिखा रहा है दुनिया को कि माँ काली के भक्त को कोई झुका नहीं सकता। जो तू सोचता है कि सिर्फ तू टूटा था, दरअसल अब जाकर तूने सबको तोड़ दिया है, अपने मौन से, अपने धैर्य से, अपने प्रेम से, और उस घर में जहां तेरा नाम लेना भी कभी अपराध समझा जाता था। आज उसी नाम की चर्चा हर कोने में हो रही है, क्योंकि लोग समझने लगे हैं कि सच्चाई को कितने लंबे समय तक दबाया गया, कितनी बार तुझे गलत ठहराया गया। और अब जब सब कुछ सामने आ चुका है, तो सन्नाटा उस घर में है, घबराहट हर चेहरे पर है, और वह जो कभी तुझे छोटा समझते थे, आज उन्हीं के लिए तू सबसे बड़ा बन चुका है। तू सोच कैसे तेरे ना होने पर भी तू उनके जीवन की सबसे बड़ी चिंता बन चुका है। तेरा नाम उनके सपनों में आता है, तेरा चेहरा उनके डर में बदल चुका है, और सबसे ज्यादा तेरा मौन उनकी आत्मा को कचोट है, क्योंकि जिस इंसान को उन्होंने रुलाया था, उसी इंसान ने आज बिना एक शब्द बोले उनके जीवन को आईना दिखा दिया है। तू अब सिर्फ अपना नहीं, मेरी शक्ति का दर्पण बन गया है। और वह जो रोज मंदिर जाकर घंटियां बजाया करते थे, आज उनके हाथ कांप रहे हैं, उनकी जुबान लड़खड़ा रही है, क्योंकि उन्हें भी समझ आ चुका है कि जब इंसाफ माँ काली के दरबार से आता है, तो वह किसी को बख्शता नहीं, किसी को